नमस्कार दोस्तों, जानी कैसे में आपका स्वागत है। हम रोज़ाना स्वास्थ्य संबंधित जानकारी लेकर आते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। ऐसे पाए छुटकारा। इस नुस्खों के लिए बस 3 चीज़ों की आवश्यकता होगी। पहला, हल्दी एक एंटीबायोटिक औषधि है। इसके अंदर एंटीबैक्टीरियल गुण विद्यमान होते हैं जो जख्म को ठीक करने में अहम भूमिका निभाते हैं। दूसरी चीज़, शहद, जो गले की ठंडक पहुंचाती है और जख्म को जल्दी भरने का काम करता है। शहद की वजह से गला अच्छे से साफ हो जाता है। तीसरी चीज़, गुनगुना पानी। गुनगुना पानी पीने से जख्म और कीटाणु मौजूद होते हैं जो पानी की वजह से निकल जाते हैं। इस नुस्खे को इस्तेमाल करने के लिए आप 1 गिलास गुनगुने पानी में 1 चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चम्मच शहद मिला लें। अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर लें। उसके बाद सोने से पहले इसे पिए और 8 से 10 दिन तक लगातार ऐसा करते रहें और काफ़ी अच्छा फर्क देखने को मिलेगा। यह एक असरदार और कारगर नुस्खा है